बोलिए। हाय दोस्तों। हाँ, और बोलिए। शर्माना नहीं चाहिए, बोलिए। नहीं बोलिए ना। नहीं। हेलो मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, तो स्वागत है आप सभी को आज के हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज हम देखिए सब्सक्राइबर के डिमांड पे लाए हैं समोसा। तो यहाँ पे है 10 पीस समोसा और यहाँ पे है 5 पीस लिट्टी सत्तू का, और यहाँ पे हमारा चना का सब्जी। और आज मेरे साथ मेरे वीडियो में है श्लोक बेटा, जो कि मेरा बड़ा वाला बेटा है ये। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप लोग मेरे वीडियो में एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। खाइए।
हम इसके बाद नहीं खाएंगे, नहीं खाएंगे। नहीं खाना, मैं नहीं खाऊंगी। पानी दे दो। पानी है, पानी है। तो दोस्तों खाना खा लिए दोस्तों, और 5 पीस यहाँ पे समोसा बच गया और यहाँ पे 3 पीस लिट्टी। तो अब हम दोनों का पेट फुल हो गया है ना स्लो। तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो, में करती हूँ कि अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस करना ना भूले दोस्तों, और अपने प्यारे हाथों से एक बार से कमेंट जरूर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।